हेलो दोस्तों, देखिए हमारे पास एक टावर का बोर्ड आया है जिसमें किसी ने काम किया हुआ, इतनी गंदी तरीके से काम किया है। देखिए दोस्तों, इस तरीके से तो इस तरीके से इतना गंदा काम किया हुआ है जिसकी वजह से इसमें बार बार कंप्लेन आ रहा था, तो ये मेरे पास आया है। तो मैं इसको एकदम कंप्लीट एकदम प्रोफेशनल तरीके से बनाना सिखाऊंगा दोस्तों, कैसे इसे बनाते हैं। तो अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। देखिए इस तरीके से काम करते हैं तो बार बार कंप्लेन आता है। ओके, तो इसे हमें अच्छे से एकदम प्रोफेशनल तरीके से अच्छे से वर्क करना है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना। और होम थिएटर, टावर, साउंड सिस्टम, एलईडी टीवी रिपेयरिंग सीखना तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना दोस्तों। ओके।